आ जाओ। गुड मॉर्निंग बबीता जी। हाय गुड मॉर्निंग रीता जी। ये क्या? क्या? आप मुझे चॉकलेट खाने से मना करते कि चॉकलेट नहीं खानी चाहिए, उसमें वो बहुत ज्यादा कैलोरी होती है, और आप खुद मुझे से चॉकलेट खा रहे हैं। नहीं नहीं, ये चॉकलेट नहीं है, तो ये प्रोटीन बार है, एनर्जी बढ़ाता है।